Hello, welcome students. Today we are going to start third chapter, fiber to fabric. We have complete two chapters. First, nutrition in plants. Second, nutrition in animals. We also completed their exercise. Today we are going to learn about fiber to fabrics, third chapter, okay? So, first we have to know that what is fiber. In previous classes, you may know about what is fiber. Fiber is smallest unit, we can say, smallest visible unit of thread. You know, जब हम किसी धागे को लेते हैं, मान लो हमारे आसपास कोई कपड़ा है, okay, like that, this is handkerchief and this is a thread, okay. So this thread is made up of fibers, okay. So thread are made up of fibers, means fiber are long, strong and flexible thread like structure. Fiber are the smallest unit. With the help of fiber we can make threads, and with the help of threads we can make fabrics, and with the help of fabrics we are making clothes and whatever. I am wearing these clothes. These are made up of fabrics, and fabrics is made up of threads, and thread is made up of fiber. So fiber is the unit, or we can say material, by which threads and fabrics are made. And after that, some type of cloths, wool, okay. Wool means, you know, in winter season we are wearing woolly cloths. In marriage function we are wearing fancy cloths, okay. So in this way there are so many types of fibers available. With the help of different cloths we can make. So this is the process. First we obtain fibers. After that we can make threads, and then fabrics, and then cloths. Clothes may be different type, maybe winter season, maybe we are wearing so many types of clothes in winter season, we are wearing so many types of clothes in summer season, okay. So this is the way. कहने का मतलब जो पहली यूनिट हमारी होती है एक तरीके से कपड़े बनाने की, वो फाइबर होता है, रेशे जिसको बोलते हैं. अब रेशे कहां से मिलते हैं? सो फर्स्ट, फाइबर मीन्स रेशा. सो फाइबर आर लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एंड फ्लेक्सिबल थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर. दे आर यूज्ड टू मेक फैब्रिक्स लाइक क्लोथिंग मटेरियल्स. सो ये जो रेशे प्राप्त होते हैं हमें अलग अलग जगह से प्राप्त होते हैं, इनसे अलग अलग टाइप के कपड़े बनाए जाते हैं. इस चैप्टर में हम इसी बारे में पढ़ेंगे कि हमको फाइबर्स कहां कहां से मिलते हैं, फ्रॉम वेयर वी आर गेटिंग डिफरेंट टाइप ऑफ फाइबर्स, ओके. So mainly fibers are of two types. One is natural fibers, second is human made or synthetic fiber, okay. Fiber are of mainly in two category. One is natural fiber, second is human made or synthetic fiber, okay. So if we talk about we are getting natural fiber from two source. One is plant and second is animals. नेचुरल फाइबर्स, हमको ये जो प्राकृतिक रेशे हैं नेचुरल फाइबर, ये हमको दो जगह से प्राप्त होते हैं, एक तो प्लांट्स और दूसरा एनिमल्स. प्लांट्स से जो हमको फाइबर्स मिलते हैं वो है कॉटन और जूट. वी आर गेटिंग प्लांट्स फाइबर लाइक कॉटन एंड जूट. वी आर गेटिंग एनिमल फाइबर लाइक वूल एंड सिल्क, ओके. सो कॉटन एंड जूट आर प्लांट फाइबर्स, वूल एंड सिल्क आर एनिमल फाइबर्स. सो दीज आर नेचुरल फाइबर्स. We cannot make humans, or we cannot make this four type of fiber artificially. इनको इंसान नहीं बना सकते हैं. कॉटन, जूट, वूल, सिल्क, इनको इंसान नहीं बनाते हैं. ये हमको नेचुरली प्राकृतिक तरीके से प्राप्त होते हैं. सो प्लांट्स, फ्रॉम प्लांट्स वी आर गेटिंग कॉटन एंड जूट. फ्रॉम एनिमल्स वी कैन गेट वूल एंड सिल्क. दीज आर नेचुरल फाइबर. इफ यू टॉक अबाउट ह्यूमन मेड और सिंथेटिक फाइबर, जो इंसानों द्वारा बनाए जाते हैं जिनको सिंथेटिक फाइबर या आर्टिफिशियल फाइबर बोलते हैं,
वो नाइलॉन, टेरिलिन, रेयन एटसेट्रा. बिकॉज नाउ डेज देर आर सो मेनी टाइप्स ऑफ सिंथेटिक फाइबर, ह्यूमन मेड फाइबर आर अवेलेबल बाई विच वी कैन मेक सो मेनी थिंग्स लाइक पैराशूट स्ट्रिंग्स. ओके एंड अवर यू नो नाउ डेज देर इज अ सीजन, रेनी सीजन, वी आर मेकिंग सच टाइप ऑफ. सो दिस फाइबर्स आर सिंथेटिक फाइबर एंड ह्यूमन मेड फाइबर. दीज आर मेड अप ऑफ सम टाइप ऑफ केमिकल्स, पॉलीमर्स. ओके सो वी विल स्टडी इट वन बाय वन अबाउट इट. सो दीज आर नेचुरल फाइबर्स, दीज आर ह्यूमन मेड ऑफ सिंथेटिक फाइबर. सो वी मस्ट नो अबाउट हाउ मेनी टाइप्स ऑफ फाइबर्स वी आर हैविंग, वट आर द सोर्सेज ऑफ द फाइबर्स, ये सोर्सेज हमको, ये फाइबर्स हमको कहाँ से प्राप्त होते हैं, किस टाइप के होते हैं, इनको किन कैटेगरी में डाला गया है, हम इस चैप्टर में यही पढ़ेंगे. ओके नाउ आफ्टर नोइंग अबाउट द फाइबर्स वी मस्ट नो वॉट आर एनिमल फाइबर्स. सो एनिमल फाइबर आर सिल्क, वी जस्ट डिस्कस्ड वूल एंड सिल्क. ओके सो एनिमल फाइबर्स वूल एंड सिल्क एंड दीज आर मेड अप ऑफ प्रोटीन्स. एवरी एनिमल्स आर कंज्यूमिंग प्रोटीन इन साइड देयर बॉडी एंड देयर वूल और मे बी सिल्क इज मेड अप ऑफ दिस प्रोटीन्स. वूल वी गेट फ्रॉम फर और हेयर ऑफ शीप्स. फ्रॉम वेयर वी गेट वूल, वी गेट वूल फ्रॉम फर और हेयर ऑफ द शीप और अंगोरा गोट, याक, रेबिट, कैमल, लामा, अल्पक. दिस वी कैन सी दे दिस टाइप ऑफ एनिमल विच आर वूल गिविंग और हैविंग फर ऑन देयर बॉडी और हैविंग अ थिक कोट ऑफ फर और हेयर ऑन देयर बॉडी आर मेनली ऑन द माउंटेन्स. दिस टाइप ऑफ एनिमल्स आर फाउंड मेनली ऑन द माउंटेन्स रीजन और वी कैन से कोल्ड रीजन्स. सो फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ विंटर एट द माउंटेनियस एरिया और कोल्ड रीजन्स दिस टाइप ऑफ एनिमल्स हैविंग थिक कोट ऑफ हेयर ऑन देयर बॉडी एंड दिस हेयर आर मेड अप ऑफ प्रोटीन्स. वी गेट वूल फ्रॉम मेनली फर और हेयर ऑफ शीप, अंगोरा गोट, याक, रेबिट, कैमल, लामा एंड अल्पाका. दिस लामा एंड अल्पाका दिस आर फाउंड इन साउथ अमेरिका. ओके दिस लामा एंड अल्पाका दिस आर माउंटेनियस एनिमल्स, दिस आर फाउंड इन साउथ अमेरिका. ओके इन दिस वे वी आर गेटिंग वूल. नाउ वॉट इज फ्लिश, वी आर जस्ट टॉकिंग दिस फर एंड हेयर ऑफ द शीप. सो थिक कोट ऑफ हेयर, थिक कोट ऑफ हेयर इज कॉल्ड फ्लिश. फ्लिश इज ऑफ टू टाइप्स, वन इज सॉफ्ट अंडर हेयर क्लोज टू स्किन, अनदर इज कोर्स बियर्ड हेयर. सो इफ यू टॉक अबाउट मीन्स दिस इज एनी अंगोरा गोट. ओके सो इफ दिस हैव सो मेनी टाइप्स ऑफ दिस गोट हैविंग लॉन्ग हेयर और अ कोट ऑफ हेयर ऑन द बॉडी. सो द हेयर नियर टू द स्किन आर सॉफ्ट अंडर हेयर क्लोज टू स्किन. मीन्स द हेयर नियर टू द स्किन और क्लोज टू द स्किन आर सॉफ्ट बिकॉज दीज आर इन साइड एंड आउटसाइडल हेयर विच आर कॉल्ड कोर्स बियर्ड हेयर दीज आर मेनली रफ हेयर्स और वी कैन से स्ट्रॉन्ग हेयर्स आउटसाइड द दिस सॉफ्ट हेयर्स. बिकॉज सॉफ्ट हेयर आर नियर टू द स्किन एंड ऑन द बॉडी ऑफ दैट hairs there is a coarse beard here, this is outsidal hairs, these are strong, these are rough but these are not soft, these are mainly strong, these are also strong but these are soft because this is close to the skin. The fine hair are used for making wool. Means angora goat, sheep, yak, rabbit, camel all have their different type of hairs but mainly the fine hair are used for making wool. Fine hair means like rabbit, yak, camel, everyone have hairs but mainly fine hair are using for making wool. If we talk about silk, silk is obtained from the cocoons of silkworm. Silk is obtained from cocoon of silkworm means silkworm is an insect
और वॉर्म इट्स लिविंग ऑन अ मलबरी ट्री, इट कैन ईट दैट लीव्स ऑफ दिस मलबरी ट्री एंड सो मैनी फार्मर्स आर डूइंग रेयरिंग दैट टाइप ऑफ सिल्क वॉर्म टू ऑब्टेन सिल्क. दिस सिल्क वॉर्म आर मेकिंग देयर होम, वी कॉल दैट कुकून्स. दिस सिल्क वॉर्म मेड देयर होम टू कवर देम, टू प्रोटेक्ट देम. दिस होम आर कॉल्ड कुकून्स एंड बाय द कुकून्स वी गेट सिल्क. ओके, ये जो सिल्क वॉर्म होते हैं ये खुद के बचाव के लिए अपने चारों तरफ एक आवरण तैयार करते हैं, उस आवरण को कुकून्स बोलते हैं, उसे कुकून्स हमको सिल्क मिलता है. और हमने वूल की बात की, वूल जो है हमको जो है भेड़ है, अंगोरा गोट है, याक, रेबिट वगैरह, इनके बॉडी पर हमें प्राप्त होते हैं. इनको फ्लिश किसको बोलते हैं, इनके बॉडी पे पूरा एक बालों का एक कवर होता है, उसको फ्लिश बोलते हैं. ये दो टाइप का होता है, एक सॉफ्ट अंडर हेयर क्लोज टू स्किन, यानी जो बिल्कुल स्किन के पास वाले हेयर्स होते हैं वो बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, और उससे बाहर वाले जो हेयर होते हैं वो कोर्स बियर्ड हेयर होते हैं. जो स्किन के पास वाले हेयर होते हैं बहुत ज्यादा सॉफ्ट होते हैं, और इन्हें सॉफ्ट और फाइन हेयर्स, बहुत ही बारीक बारीक और सॉफ्ट हेयर से ही हमको अच्छा वूल प्राप्त होता है. ओके, नाउ माय डियर स्टूडेंट्स, इफ वी टॉक अबाउट वूल, वूल वी आर गेटिंग वूल फ्रॉम वूल यील्डिंग एनिमल्स. वूल यील्डिंग एनिमल्स मतलब जिन जानवरों से हमको वूल मिलता है. मैंने आपको पूरा लिस्ट बताया था, अंगोरा गोट है, याक है, अल्पक्का है, लामा है, कैमल है, रेबिट है, दीज आर वूल यील्डिंग एनिमल्स. ओके, शीप इज ऑल्सो वूल यील्डिंग एनिमल. एंड यू नो why this type of animals or wool yielding animals have such type of coat of hair on their body, unki body par itna zyada wool ka hair ka coat kyon hota hai ya itna zyada moti parat kyon hoti hai hairs ki, because one question arises, why should we wear woolen clothes in winters, humko thand mein uni kapde kyon pehnate hain ya kyon pehnna chahiye, why should we wear woolen clothes in winters. So you know, these wool yielding animals are mainly found in hilly areas or mountain regions or cold regions, so their temperature is very low and they don't have their own sweater, so this mother nature give them this own sweater, or we can say this wool, to protect them from this low temperature. So these animals have a big or a thick coat of hair on their body, and if this type of so many hairs are on their body skin is there, unki body ki skin ye hai aur aise bahut sare hairs hai unki body par, so you know hair trapped inside their air inside these hairs, these are so many hairs on their body, unki body pe bahut sare aise hairs rehte hain, इसके बीच में कुछ हवा फंस जाती है. ओके, और ये जो एयर है, यू नो एयर इज बैड कंडक्टर ऑफ हीट. हम अच्छी तरह जानते हैं एयर इज बैड कंडक्टर ऑफ हीट. एयर जो है उष्मा की कुचालक होती है, ये उष्मा को इधर से उधर ट्रांसफर नहीं होने देती है. उसी तरह when this air trapped inside the hair or in between the hairs of sheep, this air can't transfer, means there is a heat inside the body, this is the body of any animal, we can say sheep, ye kisi janwar ki body aur uske bahar ye hairs hai, to uski body mein jo heat hai aur bahar bahut hi thanda hai, to is heat ko bahar kyon nahi jane de rahe, because ye jo air hai yahan hairs ke beech mein ye ek कोट का काम करेगी और ये ट्रांसफर नहीं होने देगी इस हीट को, बिकॉज एयर इज बैड कंडक्टर ऑफ हीट एंड हीट इज नॉट ट्रांसफर्ड विद द हेल्प ऑफ एयर, हीट इज ओनली ट्रांसफर्ड विद यू नो सम गुड कंडक्टर ऑफ हीट, लाइक मेटल्स आर गुड कंडक्टर ऑफ हीट, सो दिस हीट इनसाइड द बॉडी ऑफ एनी एनिमल कैन नॉट ट्रांसफर इन दिस मीडियम, और वी कैन से दिस इज एयर inside the hair, so this type of animal or wool yielding animal are safe from this low temperature or cold regions, so that is why we are wearing sweaters or
woolen clothes. So this woolen clothes is, you know, such type of thick clothes, मोटे रहते हैं हम जो कपड़े पहनते हैं ठंड में, इनके बीच में भी कुछ एयर रहती है. वो जो वुलन क्लोथ्स के बीच में एयर रहती है वो हमारे बॉडी की हीट को बाहर नहीं जाने देती, हमारे बॉडी की हीट को बाहर नहीं जाने देती है, इसलिए हमारी बॉडी अंदर से गर्म रहती है बाहर चाहे कितना ही ठंडा हो. दैट इज वाई वी आर वेयरिंग वुलन क्लोथ्स इन द विंटर्स एंड दैट इज वाई दिस वूल यील्डिंग एनिमल्स आर सेफ इन दैट हिली रीजन्स और कोल्ड रीजन्स. नाउ सो दिस इज द मेन रीजन वाई woolen clothes are wearing in winters or wool yielding animals have this type of wool. This is the main reason. ये हमको यहाँ पर दो प्रश्नों के उत्तर मिले, एक तो ये कि इन जानवरों के पास इतना wool क्यों रहता है और दूसरा ये कि हम ठंड में woolen clothes क्यों पहनते हैं. इनके पास wool इसलिए रहता है ताकि इनको ठंड से इस तरीके से बचाया जाए और हम woolen clothes इसलिए पहनते हैं ताकि हम ठंड से बच सकें. और दोनों के बीच में कंडीशन क्या है कि ये जो वुल रहता है इसके बीच में एयर ट्रैप रहती है, एयर फंसी हुई रहती है और ये एयर जो है हमारी बॉडी के हीट को या इन जानवरों की हीट को बाहर के एनवायरनमेंट में हीट को लॉस नहीं होने देता है. नाउ वी टॉक अबाउट रेयरिंग एंड ब्रीडिंग ऑफ शिप. अगर हम बात करें शिप की रेयरिंग और ब्रीडिंग की, रेयरिंग मीन्स होता है, रेयरिंग मीन्स टू लुक आफ्टर द शिप फॉर टू बाय गिविंग देम फूड शेल्टर एंड हेल्थ केयर. यानी शिप की देखभाल करना, उनको पालना होता है. देखभाल किस तरीके से, उनके फूड, उनको खाने की चीजें प्रोवाइड करना, शेल्टर मतलब उनके रहने का आवास तैयार करना और हेल्थ केयर मतलब उनको कोई बीमारी वगैरह नहीं हो जाए, इसलिए उनको जो है रेयर किया जाता है. दिस इज द प्रोसेस बाय विच टू लुक आफ्टर द शिप बाय गिविंग देम फूड शेल्टर एंड हेल्थ केयर. दिस प्रोसेस इज कॉल्ड रेयरिंग. वी आर कॉल्ड दिस रेयरिंग. भेड़ों को इन भेड़ों को फूड शेल्टर और हेल्थ केयर प्रोवाइड करने की जो विधि है उसको रेयरिंग बोला जाता है. इन इंडिया दिस मेनली दिस शिप्स आर फाउंड इन हिली रीजन्स. हिली रीजन्स मीन्स आवर इंडिया हैज हिली रीजन्स इन नॉर्थ डायरेक्शन, मीन्स जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, हिमाचल, राजस्थान. ओके, दिस ऑल स्टेट्स हैविंग हिली रीजन्स एंड हियर मेनी टाइप्स ऑफ शिप्स आर रेयरिंग इन दिस रीजन्स. सम रीजन्स ऑफ गुजरात, हरियाणा एंड प्लेन रीजन्स ऑफ पंजाब आल्सो एंड गुजरात आल्सो. इन दैट रीजन सो मेनी टाइप्स ऑफ वेराइटी, अलग अलग वेराइटी की भेड़ों को यहाँ पर पाला जाता है और इन भेड़ों को जो पालने वाला व्यक्ति होता है उसको शेफर्ड बोलते हैं. क्या बोलते हैं? शेफर्ड. शेफर्ड मीन्स द पर्सन हु लुक्स आफ्टर द शीप बाय गिविंग देम फूड शेल्टर एंड हेल्थ केयर. शेफर्ड मतलब गरड़िया, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? गडरिया. वो क्या होता है? द पर्सन हु लुक आफ्टर द शीप बाय गिविंग देम फूड शेल्टर एंड हेल्थ केयर. ये जो शेफर्ड होते हैं ये इन भेड़ों को हिली रीजन्स में इधर उधर चराते हैं, इनको पूरा चीजें प्रोवाइड करते हैं और इस प्रोसेस को बोलते हैं ग्रेजिंग. ये ग्रेजिंग जो है इनकी ग्रासलैंड में होती है. अगर आपकी बुक की बात करें, सो यू नो द पर्सन हु लुक आफ्टर द शीप इज कॉल्ड शेफर्ड. शीप आर हर्बीवर्स एंड मेनली ईट ग्रास. सो शेफर्ड टेक द हर्ड ऑफ शीप टू ओपन ग्रासलैंड फॉर. ये शेफर्ड क्या करता है? इन शीप्स को ग्रासलैंड में ले जाता है. ग्रासलैंड मीन्स घास के मैदानों में, फॉर ग्रेजिंग. ग्रेजिंग मीन्स चरने के लिए. इन शीप को ग्रासलैंड में कौन ले जाता है? शेफर्ड, ग्रेजिंग के लिए. एंड फॉर ग्रेजिंग, अपार्ट फ्रॉम ग्रेजिंग ग्रास द शीप आर आल्सो फिट टू मिक्सचर ऑफ पल्सेस, कॉर्न, ज्वार एंड ऑयल केक्स. और सिर्फ इनको घास के मैदान में ही नहीं चराया जाता, इसके अलावा यू नो द शीप आर आल्सो फिट मिक्सचर ऑफ पल्सेस, कॉर्न, ज्वार एंड ऑयल केक. इनको और एक्स्ट्रा क्या डाइट दी जाती है? पल्सेस, इन्हें दालें दी जाती है, कॉर्न, ज्वार, ऑयल केक्स. अगर आप आपकी बुक में पढ़ेंगे लाइन बाय लाइन आपको पूरा मीटर मिलेगा. पल्सेस, कॉर्न, मक्का मिलता है, जुआर, ऑयल केक्स. ऑयल केक्स मतलब जब कुछ बीजों में से ऑयल निकाल लिया जाता है और बाकी जो बचा हुआ फोडर रहता है वो ऑयल केक्स कहलाता है, वो भी इनको दिया जाता है. इन विंटर शीप आर केप्ट इंडोर एंड फीड ऑन लीव्स, ग्रेन्स. और ठंड के दिनों में बहुत ज्यादा ठंड रहती है जब इनको अंडरग्राउंड शिप्स को रखा जाता है और इनको जो है लीव्स, ग्रेन्स और ड्राई फोडर दिया जाता है. ओके, नाउ
इफ यू टॉक अबाउट ब्रीडिंग, दिस वर्ड ब्रीडिंग मीन्स, ब्रीडिंग मीन्स नाउ डेज दिस इज अ फार्मिंग ऑफ शिप वी कैन से. सो दिस शेफर्ड और दिस टाइप ऑफ पीपल दे वॉन्ट दैट दे मस्ट गेट मोर वूल फ्रॉम दिस एनिमल्स और दिस शिप. सो दे सिलेक्ट गुड क्वालिटी और गुड कैटेगरी ऑफ शिप एज अ पेरेंट्स एंड बाय मेटिंग देम दे रिप्रोड्यूस न्यू बेबीज. अच्छी क्वालिटी की वूल प्रदान करने वाली भेड़ों को, उनकी नस्लों को आगे बढ़ाया जाता है, उनसे प्राप्त होने नस्लों को बढ़ाया जाता है. इसी को बोलते हैं सिलेक्टिव ब्रीडिंग. ओके, लुक इनटू योर बुक्स.